All right, everyone. Good evening. Good evening, everyone. Good evening, ma'am. Right. So we have been doing physical features of India. Have we? Yes, ma'am. Okay. So we, I think we have already done the Himalayan mountains. Himalayan mountain is done in your class. The second thing, we have started up with the northern plains. Have we? हिमालयन माउंटेन से हमने कर लिया था शिवालिक सॉरी इनर हिमालयाज या हिमाद्री, उसके बाद आते हैं हमारे लेसर हिमालयाज या हिमाचल, और लास्ट में आते हैं हमारे आउटर हिमालयाज और शिवालिक्स। इनके बारे में हमने पढ़ लिया था। उसके बाद हमने ये तो थी हमारी लैटिट्यूडनल डिविजन ऑफ हिमालयाज। उसके बाद हमने हिमालयाज को रिवर वाइज भी वर्टिकली भी उनको व्हाट इट इज क्लासिफाई किया था, पंजाब हिमालयस, पंजाब के बाद कुमाऊं हिमालयस, कुमाऊं के बाद नेपाल, और नेपाल के बाद असम हिमालयस। आई थिंक यू ऑल रिमेम्बर दिस स्टफ व्हिच वी हैव डन इन योर क्लास। यस मैम। दिस मच यू रिमेम्बर? यस मैम।
ओके तो उसके बाद हम लोग हम लोगों ने नॉर्दर्न प्लेन्स भी स्टार्ट कर लिया था. इन नॉर्दर्न प्लेन्स आई थिंक वी हैव ऑलरेडी कवर्ड दैट हाउ नॉर्दर्न प्लेन्स वर फॉर्म्ड and why they are so fertile and do you know that northern plains are the most fertile plains there? I think you all know about that. Yes ma'am. Good. Can anyone tell of you tell me why northern plains are so fertile? Ma'am, because they are formed by three major river systems, the Ganga, Brahmaputra and their tribute ma'am and Ganga, Indus and Brahmaputra. Good. Ganga, Indus and Brahmaputra. और उससे क्या हुआ? Ma'am, due to that, ma'am, the fertility of the soil there is, ma'am, high. Ma'am, the soil is alluvial there. Yes. Ma'am, because yes. Ma'am, because these rivers brought sediments with them. Right. So soils are brought down by the river systems and they are alluvial soils, and alluvial soils are the most fertile soils, right? So that is why we have these northern plains as the most fertile plains. You know, the five states which are in the northern plains, they are the most populated states in India. More than 50% of population are residing in these states. Right, Uttar Pradesh, Bihar, West Bengal, Orissa, and I think the fifth one is Punjab hai shayad, jisme ki more than 50% of our population is residing, right? Uske baad I'm going to share now some more slides with you. जिसमें हम उससे पहले हम एक चीज छोटी सी मैंने आपको बतानी थी. हम लोग नॉर्दर्न प्लेन्स की बात करते हैं. जब नॉर्दर्न प्लेन्स शुरू होते हैं, what are these? These are Himalayas. ठीक है, हिमालयाज के फुटहिल्स पे, यहाँ से हमारे नॉर्दर्न प्लेन्स शुरू हो जाते हैं. ठीक है, फुटहिल से ही शुरू हो जाते हैं. उसके बाद वन वेरी इंपॉर्टेंट थिंग विच आई वॉन्ट लाइक टू you know mention here is that hamare jo northern plains hain usme sabse pehle jab himalaya se rivers aana shuru hoti hain, jab rivers aa rahi hain to rivers apne sath bahut sare sediments lati hain. Bahut sare kya lati hain? Sediments. हमने tributary, distributary और riverine island के बारे में I think we have already studied about them, isn't it? You all know about tributaries, distributaries and riverine islands, right? इसके अलावा जो हमारे sediments, बहुत सारे sediments जो rivers ला रही हैं, जैसे ही वो इसके foothills पे पहुंचती हैं, foothills पे पहुंचते ही बहुत सारे sediments वहीं पे जमा होना शुरू हो जाते हैं. क्यों? क्योंकि स्पीड जो है वो हमारी रिवर की कम हो जाती है. ठीक है, और यहाँ पे बहुत सारे पेबल्स जो है वो जमा हो जाते हैं. 8 to 16 किलोमीटर तक हमारी ये पेबल्स जमा रहते हैं फुटहिल्स पे. ठीक है, इस एरिया को कहते हैं भबर. क्या कहते हैं? भबर. भबर एरिया इज एन एरिया विच इज मेड अप ऑफ ग्रेवल्स brought down by the rivers. The all the streams coming down, they disappear into this bhabar area. वो क्या होता है? क्योंकि ये बहुत सारा porous होता है. Porous क्यों होता है? क्योंकि ये सारे gravels हैं यहाँ पे. ठीक है, और gravels के जो जब पानी इसके ऊपर पड़ता है तो वो सारा पानी इन gravels के नीचे seep down हो जाता है, इनके नीचे absorb हो जाता है, क्योंकि ये बहुत ज्यादा porous होते हैं. तो ऐसा लगता है कि जितनी भी streams ऊपर से आ रही है वो सारी इस भबर, जितनी भी ये 8 to 16 किलोमीटर तक इसकी विड्थ है फुटहिल्स पे, ठीक है, जितनी 8 to 16 किलोमीटर तक फैली हुई है ये भबर, वहां पर क्या होता है कि जितनी भी स्ट्रीम्स आ रही हैं हिमालय से वो इसके नीचे डिसअपियर हो जाती हैं. डिसअपियर होने का मतलब ये नहीं है कि स्ट्रीम्स खत्म होगी, इसका मतलब है कि वो अंडरग्राउंड चली गई. अंडरग्राउंड क्यों चली गई? कि ऊपर पेबल्स हैं, मोटे मोटे बहुत सारे पत्थर हैं, और पत्थर बहुत ज्यादा पोरस होते हैं. पोरस इन द सेंस कि उनके बीच में पोर्स होते हैं, स्पेस बड़ी ज्यादा होती है, और बीच में
सारे के सारे जो स्ट्रीम्स है, पानी है, वो चला जाता है इसके नीचे। ठीक है, नीचे जाने के बाद पानी थोड़ी देर के बाद भपर जहां पे खत्म हो जाता है, जहां पे अब मिट्टी आगे जो है वो सिर्फ मिट्टी होती है। ठीक है, ओनली सॉइल इज देयर, दैट रीजन इज कॉल्ड एज तेरेई। तेरेई रीजन क्या है? वेट मार्शी स्वम्पी एरियाज हैं, बहुत मडी स्वम्पी एरियाज हैं, जहां पर जो जो स्ट्रीम्स हैं वो रीअपेयर होना शुरू हो जाती हैं, रीअपेयर होना शुरू हो जाती हैं। ठीक है, दोबारा से पानी जो है वो इस जगह से बाहर आना शुरू हो जाता है। ठीक है, और ये बहुत कीचड़ वाला और बड़ा मडी एरिया होता है, एंड इट इज मोस्टली कवर्ड विथ फॉरेस्ट, थिक वाइल्ड लाइफ एंड थिक वेजिटेशन। ठीक है, थिक वेजिटेशन और वाइल्ड लाइफ से भरा होता है ये एरिया। कौन सा एरिया? तेरेई। ठीक है, भाबर पहले शुरू होता है, फुटहिल्स के पास भाबर एरिया होता है जहां पे बहुत सारे पत्थर होते हैं। ठीक है, उसके बाद 8 से 16 किलोमीटर के भाबर के बाद तेरेई एरिया शुरू हो जाता है, जहां पे मिट्टी और कीचड़ बहुत ज्यादा होता है। वहां पे इट इज फुल ऑफ वाइल्ड लाइफ, राइट, इट इज फुल ऑफ वाइल्ड लाइफ। तो ये जो एरिया है हमारा तेरेई एरिया, इट इज अ वेरी वेरी फर्टाइल एरिया, इट इज फुल ऑफ थिक वेजिटेशन, एंड दिस वेजिटेशन इन मेरी एरिया हैज बीन क्लियर्ड फॉर कल्टिवेशन। कल्टिवेशन के लिए यहाँ पे तेरेई एरिया बहुत ज्यादा क्लियर कर दिया जाता है, ताकि इस पे हम क्रॉप्स उगा सकें। ठीक है, भाबर एरिया पे कुछ वेजिटेशन नहीं होती है, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ पत्थर होते हैं और सारी स्ट्रीम्स जो है वो अंडरग्राउंड रहती है। आई थिंक यू हैव अंडरस्टूड द कंसेप्ट ऑफ भाबर एंड तेरेई। दीज आर द टू टाइप्स ऑफ लैंड विच हैज बीन डिवाइडेड इन इन द प्लेन्स, नॉर्दर्न प्लेन्स। उसके बाद दो और तरह के लैंड रहते हैं, एक होता है कैन एनीवन टेल मी दैट, हम भांगर, भांगर एंड खदर। हम खदर, ठीक है, गुड, वेरी गुड। देन दूसरी तरह के होते हैं भांगर एंड खदर। भांगर और खदर क्या है? ये अगर हमारी ये जो रिवर है ये चल रही है, ठीक है, इसके जो बिल्कुल पास वाला लैंड है ये वाला और ये वाला एरिया, ये एरिया जो होता है यहाँ पे, क्योंकि जब बारिश होती है तो रिवर का पानी बढ़ जाता है, जब रिवर का पानी बढ़ जाता है पानी आगे पीछे किनारों की तरफ फैल जाता है। ठीक है, रिवर जो है वो ब्रॉड हो जाती है, जब वो पानी फैल जाता है तो पानी के साथ साथ बहुत सारी जो उसकी सेडिमेंट्स आ रहे हैं, मिट्टी आ रही है, वो भी फैल जाती है दोनों किनारों पे, दूर दूर तक। ठीक है, जब बारिश खत्म हो जाती है 10-15 दिनों के बाद या 20 दिनों के बाद, जब बारिश कम हो जाती है तो पानी वापस रिट्रीट करना शुरू कर जाता है और नदी में आ जाता है सारा पानी, और थोड़ा पानी बना, अब पीछे रह जाती है मिट्टी, फ्रेश एलुवियल सॉइल, इस साइड भी और इस साइड भी। दिस फ्रेश एलुवियल सॉइल ब्रॉट डाउन बाय द फ्लड्स इज कॉल्ड एज, कौन बताएगा? हम एलुवियम, एलुवियल सॉइल तो है, लेकिन एलुवियल सॉइल कौन सी है, बंगार है कि खदर है? जो फ्रेश एलुवियल सॉइल हर साल फ्लड प्लेन से होती आती है रिवर्स के साथ, वो होती है खदर, खदर, वो होती है खदर। ठीक है, खदर मींस द फ्रेश एलुवियल सॉइल ब्रॉट डाउन बाय द रिवर्स एंड रिन्यूड एवरी ईयर। खदर इज वेरी वेरी फर्टाइल। ठीक है, खदर इज अ वेरी वेरी फर्टाइल सॉइल बिकॉज इट इज रिन्यूड एवरी ईयर। हर साल फ्लड प्लेन्स जब पानी जब ब्रॉड हो जाता है रिवर का, तो वहां पर डिपॉजिट हो जाती है सॉइल। ठीक है, और दूसरी है जब इन फ्लड प्लेन से काफी दूर, सपोज यहां तक पानी रिवर का, यहां तक पानी फैलता है, उसके बाद वाला जो एरिया होता है, ये वाली जो सॉइल होती है ये भी एलुवियल सॉइल ही है, लेकिन ये हर साल रिन्यू नहीं होती है। ठीक है, ये होती है ओल्ड एलुवियल सॉइल। ओल्ड एलुवियल सॉइल को कहते हैं बंगार, बंगार और खदर, ये दो अलग और तरह की हमारी क्लासिफिकेशन है एलुवियल सॉइल की। खदर होगी जो नई है, नई एलुवियल सॉइल होती है, फर्टाइल होती है और हर साल रिन्यू होती है।
बंगार होता है जो फ्लड प्लेन से काफी दूर सॉइल होता है, जो हर साल रिन्यू नहीं होती है, ऑल्दो एलुवियल ही होती है वो, फर्टाइल भी होती है, लेकिन जितनी खदर फर्टाइल होती है उतनी ज्यादा ये फर्टाइल नहीं होती है, और इसमें बहुत ज्यादा कंकर होते हैं। कंकर क्या हो गए? डिपॉजिट्स ऑफ कैल्शियम कार्बोनेट्स। कैल्शियम कार्बोनेट्स के डिपॉजिट बड़े ज्यादा होते हैं क्योंकि पानी इवेपोरेट करता है और पीछे अपने जो सॉल्ट होते हैं वो छोड़ जाता है, तो वो बहुत ज्यादा कंकर बना देते हैं। ठीक है, दैट इज वाई दिस सॉइल इज नॉट वेरी फर्टाइल, बट जो खदर है इट इज अ वेरी फर्टाइल सॉइल। तो दो तरह के हमने क्लासिफिकेशन पढ़ी नॉर्दर्न प्लेन्स या एलुवियल सॉइल की, एक होगी भाभर और तेरई, भाभर और तेरई, दूसरी होगी भंगार और खदर, भंगार और खदर। ठीक है, इन दोनों चीजों को आप याद रखना। आई एम गोइंग टू शेयर नाउ, हम भंगार और खदर मैम वो ज्यादा फर्टाइल होती है मैम, ऊपर वाली दूसरी। बेटा ये दोनों क्लासिफिकेशन बिल्कुल अलग क्लासिफिकेशन हैं, इन दोनों को आपस में कंफ्यूज मत कीजिए। ठीक है, जैसे हम हाँ, बंगाल और खदर जो है वो ज्यादा फर्टाइल होती है। नहीं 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 नहीं, नहीं आप फिर नहीं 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 आप फिर नहीं समझ रहे हो। ठीक है, भबर जो होती है, भबर इज ओनली स्टोन्स पेबल्स, वो तो वो वहां पर कोई वेजिटेशन नहीं होती है। जो भबर एरिया होता है ना वो फर्टाइल और अनफर्टाइल की बात ही नहीं है, उस एरिया पे वेजिटेशन ही नहीं होती है। क्यों नहीं होती है? क्योंकि वो पूरा का पूरा एरिया इज कवर्ड विद पेबल्स, पत्थरों से कवर्ड है, वहां पर सॉइल नहीं होता। हाँ, वहां सॉइल नहीं होता, इसलिए वेजिटेशन ही नहीं होती है, कल्टीवेशन ही नहीं होती है। ठीक है, और तेरई वाला जो एरिया है वो मार्शी लैंड होता है, जहां से रिवर्स जो है वो रीअपेयर होना शुरू हो जाती है। ठीक है, दिस इज अ डिफरेंट टाइप ऑफ क्लासिफिकेशन। इसमें भबर और भबर और तेरई में आप बोल सकते हो कि तेरई इज फर्टाइल एंड यूज्ड फॉर कल्टीवेशन एंड इट इज कवर्ड थिकली विद नेचुरल वेजिटेशन एज वेल एज वाइल्ड लाइफ, तेरई जो एरिया है। ठीक है, दूसरी तरह की, बिल्कुल दूसरी तरह की क्लासिफिकेशन है हमारी भंगार और खदर। भंगार वो सॉइल्स होते हैं, देखो आप एक बार समझ, आई एम गोइंग टू अगेन स्विच ऑन माय कैमरा हियर, ध्यान से देखना बच्चे। भबर और तेरई, भबर और तेरई की जो क्लासिफिकेशन है वो इस तरह है कि पानी आ रहा है, रिवर आ रही है वर्टिकली। ठीक है, ऐसे रिवर चल रही है, रिवर के चलते चलते रस्ते में इतना एरिया जो है, ये जो रिवर आ रही है, सपोज ये रिवर आ रही है नीचे, ठीक है, ये हिमालय से नीचे उतरी, ये जब नीचे उतरी तो इतना एरिया जो है बीच में, ये वाला एरिया जो है बीच में, ये सारा का सारा भबर एरिया है। कौन सा एरिया है? भबर, भबर एरिया है। यहां पर क्या है? पत्थर। ठीक है, इस एरिया में वो जो रिवर है नीचे चली गई, पत्थरों के नीचे चली गई, पानी जो है पत्थरों के नीचे चला गया। ठीक है, और फिर आगे से जहां से यहां पर तेरई एरिया जहां पे शुरू होता है वहां पर क्या हो गया? वहां पे गीली मिट्टी, बहुत सारी गीली मिट्टी है यहाँ पे। ठीक है, गीली मिट्टी से पानी ऊपर आना शुरू हो जाता है। ये वाला एरिया तेरई वाला एरिया है, दिस इज भबर, दिस इज तेरई। ठीक है, ऐसे रिवर आ रही है, ऐसे रिवर आ रही है, ये एरिया भबर एरिया है, तेरई एरिया है, तेरई से फिर आगे पूरी रिवर शुरू हो जाती है, बाद में यहां तक मिट्टी मिट्टी होगी, मिट्टी के बाद आगे पानी शुरू हो जाएगा। ये इस तरह की क्लासिफिकेशन है, इस तरह की रिवर को क्लासिफाई किया हुआ है। ठीक है, भंगार और खदर है कि इस तरह रिवर आ रही है और रिवर के इस साइड और इस साइड, लेफ्ट साइड और राइट साइड हम लोग तेरई सॉरी खदर और भंगार। ठीक है, अब ये जो रिवर आ रही है इसके इस और इस साइड, पास पास वाला जो एरिया है वो खदर एरिया है, फर्टाइल एरिया है, क्योंकि पास पास वाला एरिया जो हर साल रिन्यू हो रहा है। ठीक है, और इसके दूर वाला जो एरिया है वो है भंगार, वो लेस फर्टाइल है। ठीक है, फर्टाइल और लेस फर्टाइल वाली जो क्लासिफिकेशन है, जो डिस्टिंग्विश करते हैं हम फीचर्स, वो हम भंगार और खदर में देंगे। ठीक है, और तेरई और भाबर एरिया को ऐसे क्लासिफाई करेंगे, ऐसे डिफरेंशिएट करेंगे कि बंगार एरिया, जो भाबर एरिया है, भाबर इज एन एरिया विच इज फुल ऑफ पेबल्स एंड ऑल द स्ट्रीम्स डिसअपीयर इन दिस भाबर एरिया, इट डज नॉट हैव एनी वेजिटेशन, राइट। और फ्रॉम तेरई एरिया इट इज अ वेट
marshy, swampy land. It is an area where the streams start to reappear again, and it is full of vegetation and wildlife. And this terrain area is sometimes cleared for cultivation also. I think I have made you this concept clear. If you still have confusion, yes, you can ask me. भाबर और तेरई और खदर और बंगार, ये अलग अलग क्लासिफिकेशन है, इनको मिक्स मत कीजिएगा, ठीक है? ये अलग तरह की क्लासिफिकेशन है, जैसे हम रिन्यूएबल और नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज और बायोटिक और एबायोटिक रिसोर्सेज को क्लासिफाई करते हैं, वो अलग अलग चीजें हैं, ठीक है? अलग अलग क्लासिफिकेशन है, इन दोनों को हम मिक्स करके नहीं कर सकते कभी भी कि इनमें से कौन अच्छी है कौन सी बुरी है, क्लासिफिकेशन से अलग है. उसी तरह ये क्लासिफिकेशन भी अलग क्लासिफिकेशन है. समझ आ गया बेटा? Yes. Now, I am going to share slides with you, certain slides with you here. Okay, is this slide visible to everyone? Yes, ma'am. हमने ये तो पढ़ लिया है, ठीक है? अलग अलग क्लासिफिकेशन हमारे जो डिफरेंट फिजिकल फीचर्स हैं इंडिया के, उसके बाद हमने ये भी पढ़ लिया था, हिमालयस की क्लासिफिकेशन पढ़ ली थी. आप बच्चों को ये सारी क्लासिफिकेशन पहुंच गई हुई है बेटा? I had sent these pictures in your group. देखे थे सबने? All right. तो ये हिमालयस की क्लासिफिकेशन भी हमने पढ़ ली हुई है. उसके बाद नेक्स्ट आ जाते हैं नॉर्दर्न प्लेन्स. नॉर्दर्न प्लेन्स में हमने पढ़ लिया हुआ है दैट दे आर स्प्रेड ओवर एन एरिया ऑफ 7 lakh square kilometers, राइट? एंड मोस्ट डेंसली पॉपुलेटेड एंड एग्रीकल्चरली प्रोडक्टिव, ठीक है? हमने रीजंस भी देखे थे कि ये क्यों है, ठीक है? उसके बाद अभी हमने ये पढ़ा. कैन यू ऑल सी दिस स्लाइड? Is this slide visible to everyone? Yes, ma'am. Good. तो यहाँ पे हमने भबर और तेरई, ये देखो, ये ध्यान से बेटा ये देखना, ये हिमालय से नीचे आई रिवर भबर एरिया आ गया. ये एरिया इज फुल ऑफ पेबल्स, कैन यू सी, ठीक है? और उसके बाद आता है तेरई एरिया. तेरई एरिया है, देखो यहाँ पे इट इज फुल ऑफ वेजिटेशन एंड वाइल्ड लाइफ ऑल्सो, ठीक है? दिस इज वन क्लासिफिकेशन. और ये जो सेंटर में रिवर चल रही है उसके जो पास वाला एरिया है वो खदर है, और दूर वाला एरिया जो है वो कौन सा है? भंगार, ठीक है? खदर इज मोर फर्टाइल एंड रिन्यूड एवरी ईयर, भंगार इज लेस फर्टाइल एंड कंटेन्स कंकर, ठीक है? तो ये क्लासिफिकेशन हमने पढ़ ली. अब नेक्स्ट क्लासिफिकेशन हम पढ़ेंगे कि हमारे जो नॉर्दर्न प्लेन्स हैं, दे आल्सो आर डिवाइडेड इनटू थ्री बेसिस डिपेंडिंग अपॉन व्हिच रिवर हैज मेड दैट प्लेन, ठीक है? तो उसमें सबसे फर्स्ट आते हैं पंजाब प्लेन, सेकंड आता है गंगा प्लेन, और थर्ड आता है ब्रह्मपुत्र प्लेन. कैन यू ऑल लुक एट दिस मैप हियर? यस मैम. यहाँ पे वन लिखा हुआ है ना, ये पार्ट है हमारा पंजाब प्लेन. पंजाब प्लेन्स आर फॉर्म्ड बाय इंडस रिवर्स एंड इट्स ट्रिब्यूटरीज, ठीक है? पंजाब प्लेन का बड़ा जो मैक्सिमम पार्ट है वो पाकिस्तान में है, क्योंकि पाकिस्तान में ही हमारी सारी रिवर्स चली जाती हैं, इंडस और उसकी ट्रिब्यूटरीज,
ठीक है, तो हमारा जो पंजाब प्लेन है इट इज दिस मच ओनली, जो वन लिखा हुआ है ये इतना हमारा पंजाब प्लेन है. पंजाब प्लेन इज फॉर्म्ड बाय इंडस रिवर एंड इट्स ट्रिब्यूटरीज. इंडस रिवर की ट्रिब्यूटरीज कौन सी है? चिनाब, सतलुज, झेलम, रावी, ब्यास. ठीक है, इन ट्रिब्यूटरी से जो एरिया बना है दे आर कॉल्ड एज पंजाब प्लेन्स. नंबर टू देखो, सबसे बड़ा हमारा कौन से ज्यादा प्लेन्स कवर कर रहा है हमारे इंडिया में? गंगा प्लेन्स. ठीक है, गंगा प्लेन्स हो गए द प्लेन्स विच आर फॉर्म्ड बाय गंगा रिवर एंड इट्स ट्रिब्यूटरीज. ठीक है, गंगा रिवर और उसकी ट्रिब्यूटरी से जो बना है उसे कहते हैं गंगा प्लेन्स. और फाइनली हमारे नॉर्थ ईस्टर्न साइड पे आ जाता है ब्रह्मपुत्र प्लेन, क्योंकि ब्रह्मपुत्र रिवर हालांकि बहुत बड़ी रिवर है लेकिन इसका मैक्सिमम पार्ट जो है वो इंडिया से बाहर है. ठीक है, तो ब्रह्मपुत्र प्लेन बहुत बड़ी रिवर होने के बावजूद सिर्फ थोड़ा सा ही प्लेन्स बनाती है हमारे इंडिया में. ठीक है, सो दिस इज अनदर क्लासिफिकेशन ऑफ नॉर्दर्न प्लेन्स, पंजाब प्लेन, गंगा प्लेन एंड ब्रह्मपुत्र प्लेन. आई थिंक यू हैव अंडरस्टूड दिस क्लासिफिकेशन ऑल्सो वेल. नाउ with this we have completed the northern plains, right? Northern plains हमने complete कर लिए हैं. अब हम पढ़ेंगे the next topic which is peninsular plateau. Peninsular plateau. ठीक है, I am just going to okay. पेनिनसुलर प्लेटो, बच्चे आप सबको पता है कि पेनिनसुलर प्लेटो कौन सा एरिया है हमारे इंडिया में? किस साइड में आता है पेनिनसुलर प्लेटो? इन विच साइड इज इट? इन द नॉर्दर्न साइड, वेस्टर्न साइड? मैम सदर्न. सदर्न साइड, वेरी गुड. पेनिनसुलर प्लेटो इज इन द सदर्न साइड. पहले मुझे बताइए आपको नॉर्दर्न प्लेन्स अच्छी तरह समझ आए, और डू यू वांट मी टू रिपीट एनीथिंग इन द नॉर्दर्न प्लेन्स? No, ma'am. हिमालय और नॉर्दर्न प्लेन्स, ये दो हिमालयन माउंटेन्स और नॉर्दर्न प्लेन्स की काफी एक्सप्लेनेशन है और काफी ज्यादा इनका क्लासिफिकेशन भी काफी है, तो आपने ये सारा लर्न करना है. ठीक है, डोंट गेट कंफ्यूज बिटवीन बंगार एंड खदर एंड तेरई एंड भाबर. भाबर और भंगार, ये नाम में कंफ्यूजन हो जाती है. ठीक है, लेकिन आप अच्छी तरह याद कर लीजिएगा कि जो भंगार है और खदर है वो है ओल्ड एलुवियम और न्यू एलुवियम. जो रिवर्स के पास वाला है वो खदर है, रिवर्स के दूर वाला भंगार है, और दूसरा आ जाता है हमारा तेरई और भाबर. ठीक है, तेरई और भाबर. भाबर मींस पत्थर, भाबर और पत्थर, कुछ ऐसा बना लीजिए अपना रिदम, जैसे वो राइम कहते हैं जिसे बन जाती है, जिससे पता चल जाता है. तो भंगार हो गया, सॉरी भाबर हो गया, भाबर और पत्थर. भाबर मींस पत्थर है जहां पे, और तेरई मींस जहां पे, तेरई मींस जहां पे मार्शी लैंड्स हैं. ठीक है, जहां पर मार्शी लैंड्स हैं. और भंगार को कर लीजिए बेकार. भंगार बेकार मींस बेकार सॉइल है, इतना फर्टाइल नहीं है. ज्यादा ये नहीं मैं कह रही कि जीरो फर्टाइल है, लेकिन फर्टाइल है, लेकिन कम फर्टाइल है एज कंपेयर टू खदर. So, इस तरह से कुछ वर्ड्स के साथ क्लासिफिकेशन कर लीजिए. उसके बाद पंजाब हिमालयाज भी है, पंजाब हिमालयाज अलग क्लासिफिकेशन है, और पंजाब प्लेन्स अलग चीज है. ठीक है, अगर क्वेश्चन पंजाब हिमालयाज के बारे में आएगा तो पंजाब प्लेन्स मत लिख लेना उसमें. ठीक है, पंजाब हिमालयाज, कुमाऊं हिमालयाज, नेपाल हिमालयाज, असम हिमालयाज. ठीक है, ये अलग क्लासिफिकेशन है, हिमालयाज की क्लासिफिकेशन है. पंजाब प्लेन्स, गंगा प्लेन्स और ब्रह्मपुत्र प्लेन्स, ये अलग क्लासिफिकेशन है. बहुत सारी क्लासिफिकेशंस हैं इसमें, और आई एम गोइंग टू सेंड यू द मटेरियल ऑफ ऑल दीज क्लासिफिकेशंस. गो थ्रू देम थरली, ताकि आपके दिमाग, दो तीन बार जब पढ़ोगे तो आपके दिमाग में वो बैठ जाएगा, और यू विल नॉट बी यू नो फॉरगेटिंग दैट और गेटिंग कंफ्यूज्ड इन इट, राइट? उसके बाद हमारा जो नेक्स्ट आता है, जो हम पढ़ने वाले हैं, दैट इज पेनिनसुलर प्लेटू. पेनिनसुलर प्लेटू हमारा जो ये गुजरात हो गया, गुजरात के नीचे से, और यहाँ पे हमारा जो वेस्ट बंगाल और इसके बीच में ये जो एरिया है, दिस इज अवर पेनिनसुलर प्लेटू. ठीक है, ये पेनिनसुलर प्लेटू दो पार्ट्स में डिवाइडेड है. ठीक है, दिस पेनिनसुलर प्लेटू इज डिवाइडेड इनटू टू पार्ट्स. वन इज द सेंट्रल हाईलैंड्स,
ऊपर वाला पार्ट और नीचे वाला पार्ट। ऊपर वाला पार्ट है हमारा सेंट्रल हाईलैंड्स और नीचे वाला पार्ट है डेक्कन प्लेटू। कई लोग सोचते हैं कि डेक्कन प्लेटू पूरे के पूरे पेनिनसुला प्लेटू को डेक्कन प्लेटू कहते हैं, नहीं, पूरे के पूरे पेनिनसुला प्लेटू को डेक्कन प्लेटू नहीं कहते हैं, ठीक है। हम मैंने बहुत बहुत बच्चों को देखा है कि दे आर ऑलवेज यू नो समटाइम्स दे राइट इन द एग्जाम्स आल्सो दैट पेनिनसुला प्लेटू इज आल्सो नोन एज डेक्कन प्लेटू। नो, पेनिनसुला प्लेटू, द होल ऑफ पेनिनसुला प्लेटू इज डिवाइडेड इनटू टू पार्ट्स, द अपर पार्ट एंड द लोअर पार्ट। द लोअर ट्राइंगुलर पार्ट इज कॉल्ड एज डेक्कन प्लेटू, द लोअर ट्राइंगुलर पार्ट इज कॉल्ड एज डेक्कन प्लेटू, एंड द अपर पार्ट which is further divided into three regions, it is further divided into three regions and one is here, this part is called as central highlands. इनको क्या कहते हैं? Central highlands. तो peninsula plateau दो parts में divided है, the central highlands and the Deccan plateau. Central highlands, Deccan plateau. Peninsular plateau, central highlands or Deccan plateau. इतना समझ आया बेटा? Got it everyone? Good. Okay, now I'm going to share the slides of this peninsula plateau also with you. Give me one moment. Okay. Can you see the screen, everyone? Yes, ma'am. So here. यहाँ पर ये जो क्रीम कलर का एरिया है, दिस इज ऑल अ पेनिनसुलर प्लेटू, दिस इज ऑल अ पेनिनसुलर प्लेटू, राइट। इसके बाद ये देखो, गुरसिमरन यू वांट मी टू रिपीट भाबर, ओके। मैं अब स्लाइड से ही रिपीट कर देती हूँ भाबर क्या है। ये देखो, हिमालयस की फुटहिल पे जो जितना भी 8 to 16 किलोमीटर तक का जो एरिया है, इट इज फुल ऑफ पेबल्स। वो पेबल्स यहाँ पे इतने सारे क्यों हैं? सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि फुटहिल के पास इतने पत्थर कहाँ से आए। वो पत्थर क्या होता है जो दे आर ब्रॉट डाउन बाय द रिवर्स, राइट। So, जैसे ही वो ऊपर जब स्लांटिंग से रिवर ऊपर स्लांट से स्लोप से आ रही होती है तो बड़ी तेज आ रही होती है, ठीक है, और बहुत सारा मटेरियल अपने साथ इरोड करके लाती है। लेकिन जैसे ही वो फुटहिल्स पे पहुंचती है, फुटहिल्स हो गए जहां पर माउंटेन खत्म होने वाला होता है, ठीक है, जैसे ही वो नीचे पहुंचती है रिवर, उसकी स्पीड कम हो जाती है। स्पीड क्यों कम हो जाती है? क्योंकि स्लोप कम हो जाती है, ठीक है। जैसे ही स्पीड कम हुई तो जितना भारी भारी, सबसे पहले जो भारी वाले सेडिमेंट्स हैं वो डिपॉजिट होना शुरू हो जाते हैं, ठीक है। तो भारी वाला मटेरियल क्या हो गया? पत्थर, बड़े बड़े पत्थर। तो वो बड़े बड़े पत्थर जो है वो डिपॉजिट होना शुरू हो जाते हैं हिमालय के फुटहिल्स पे सबसे पहले, ठीक है। तो दैट इज वाई दिस भब्बर पूरी की पूरी बेल्ट लंबी, जितने हिमालयाज हैं उतने, जितने लंबे हिमालयाज हैं उन्हीं के फुटहिल्स के साथ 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 एक बेल्ट है जिसे कहते हैं भबर। भबर बेल्ट इज अ बेल्ट विच कंटेन्स ऑल द पेबल्स एंड ऑल द स्ट्रीम्स कमिंग फ्रॉम द माउंटेन्स, दे मोस्टली डिसअपीयर अंडर दिस भबर। इन पत्थरों के नीचे हो जाता है पानी, क्यों? क्योंकि पत्थर बड़े पोरस होते हैं, ठीक है, पानी अंडरग्राउंड चला जाता है, ठीक है। जब थोड़ा और आगे जाता है तो नेक्स्ट रीजन आती है तेरई, जहां पर बहुत सारी मिट्टी डिपॉजिटेड रहती है, ठीक है। तो वो मिट्टी आ जा, वहां वो एरिया हो जाता है तेरई का एरिया। मार्शी स्वाम्पी लैंड होते हैं वो, वेट लैंड्स होते हैं वो, और वहां पर बहुत सारा फर्टाइल सॉइल होता है, बहुत वेजिटेशन होती है और वाइल्ड लाइफ भी बहुत होती है। दिस इज भबर एंड तेरई। गुरसिमरन, हैव यू गॉट इट?
good good so next comes the peninsular plateau peninsular plateau is a table land and composed of igneous metamorphic and crystalline rocks mostly hamara jo peninsular plateau hai wo kiska bana hua hai igneous rocks ka igneous rocks sabko pata hai are the rocks which are made up of lava ठीक है लावा से जो रॉक्स बनती हैं दे आर कॉल्ड एज इग्नियस रॉक्स यस कुरसिमरन राइट यू आर सो हमारा पेनिनसुलर प्लेटू जो है इट इज अ पार्ट ऑफ द ओल्डेस्ट लैंडमास ऑन द अर्थ हमारे अर्थ का जो ओल्डेस्ट लैंडमास था गोंडवाना लैंड उसका पार्ट है पेनिनसुलर प्लेटू ठीक है वो टूट के यूरेशियन प्लेट से जो टकराया था जो पार्ट वो पूरा का पूरा पेनिनसुलर पार्ट था ठीक है It is formed. It was formed due to breaking and drifting of Gondwana land, and thus making it a part of oldest landform. Okay. It has broad and shallow valleys and rounded hills. It is further divided into central highlands and Deccan plateau. मैंने आपको पहले बताया था कि हमारे जो जो हमारा पेनिनसुलर प्लेटू है, it is divided into central highlands and Deccan plateau. ठीक है अब यहां पर आप देखेंगे इन इसकी जो डिवीजन है ये देखो दिख रही है सबको जब मैं जूम करती हूँ तो आपकी स्क्रीन पे भी जूम होता है यस मैम गुड राइट यस गुरसिमरन कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट जो थ्योरी थी और प्लेट टेक्टोनिक्स की थ्योरी थी ये पिछले साल तक हम क्लास 9th को पढ़ा रहे थे इस साल उन्होंने सिलेबस से हटा दिए ठीक है आपकी बुक्स नई वाली जो बुक्स हैं उसमें से भी ये थ्योरीज हट गई हैं दे वर एक्चुअली वेरी इंपॉर्टेंट ठीक है लेकिन अब उन्होंने नहीं पढ़ाई तो इसीलिए हम सिर्फ आपको छोटा सा आइडिया देते हैं कि ये जो गोंडवाना लैंड से टूटा था पार्ट हमारा पेनिनसुलर प्लेटू का और जाके यूरेशियन प्लेट से टकराया था ठीक है सो दैट इज अ पेनिनसुलर प्लेटू नाउ लुक एट दिस The central plateau is divided into two parts. Upper wala part is central highlands aur niche wala part hamara kaun sa part hai? Deccan plateau ka. Theek hai? Yahan par dekhiye. Niche wala part Deccan plateau hai aur jo hamara upper wala part hai ye wala central highlands ka it is further divided into four parts. The central highlands are further divided into four parts. Let us start reading from west to east. राइट तो पहले आता है मालवा प्लेटू उसके बाद बुंदेलखंड उसके बाद बंगेलखंड और छोटा नागपुर प्लेटू ये भी आपने याद रखने है बेटा पहला पार्ट है मालवा प्लेटू का उसके बाद बुंदेलखंड बंगेलखंड और छोटा नागपुर दीज आर द फोर डिविजन ऑफ सेंट्रल हाईलैंड राइट और हमारा डेक्कन प्लेटू यहाँ साउथ इंडिया पे है और इसी डेक्कन प्लेटू का थोड़ा सा पार्ट हमारा मेघालय में भी है नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में ये देखो हमारे जो घारो और खासी हिल्स हैं दे आर नॉट पार्ट ऑफ हिमालयन माउंटेन्स बट दे आर पार्ट ऑफ डेक्कन प्लेटू ठीक है सो लेट अस सी दिस डिवीजन द सेंट्रल हाईलैंड्स आर कंपोज्ड ऑफ मालवा प्लेटू बुंदेलखंड बंगेलखंड एंड छोटा नागपुर प्लेटू Deccan plateau is composed of Deccan trap. Ma'am, can you repeat this part? Actually, my net, ma'am, connection was lost. Again, there's the peninsular plateau. एक मिनट बच्चे आपके questions आए हैं मुझे थोड़ी chat में भी मैं पहले वो पढ़ लूँ. As Indian mainland doesn't contain any volcanoes, then how does the peninsular plateau consist of? Okay, Kavya, मैंने अभी आपको explain किया कि हमारा जो peninsular plateau है ये जहां पर है ये उसका पार्ट नहीं था ये टूट के पार्ट जो हमारा जो अर्थ बना लैंड बना आपको पता है पहले पूरा पानी था पानी के बीच में से लावा निकल के जो हमारे कोर से लावा निकल के हमारा लैंड बना जब हमारा लैंड बना तो एक सिंगल लैंड मास था हमारा उसे कहते थे पेंजिया पेंजिया वॉज डिवाइडेड इंटू टू पार्ट नीचे वाला गोंडवाना लैंड और ऊपर वाले को कहते थे अंगारा लैंड या जो भी कहते थे तो उसके बाद हमारा जो गोंडवाना लैंड था उसका एक पार्ट टूटा
टूट के कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट हो रही थी, पार्ट्स जो है वो एक दूसरे से दूर जा रहे थे. तो गोंडवाना लैंड से एक छोटा सा पार्ट टूटा. गोंडवाना लैंड वॉज इग्नियस रॉक्स, कंपोज्ड ऑफ इग्नियस रॉक्स, लावा से बना हुआ था. तो वो लैंड टूट के दूर जाना शुरू हुआ और यूरेशियन प्लेट से जाके टकराया. जैसे वो यूरेशियन प्लेट से टकराया, वो जो गोंडवाना लैंड का पार्ट था वो था हमारा पेनिनसुलर प्लेटू, और जब वो टकराया तो बन गए हिमालयन माउंटेन्स, ठीक है, और बीच वाले पार्ट्स बन गए नॉर्दर्न प्लेन्स, ठीक है. अब कोई और बच्चा कोई और क्वेश्चन पूछ रहा था जो ओरल मतलब माइक से पूछ रहा था? बेटा पूछिए, आप क्या पूछ रहे हो? पेनिनसुलर प्लेटू इज डिवाइडेड इनटू टू पार्ट्स. द लोअर पार्ट इज कॉल्ड द डेक्कन प्लेटू एंड द अपर पार्ट इज कॉल्ड द सेंट्रल हाईलैंड. एंड द सेंट्रल हाईलैंड्स आर फर्दर डिवाइडेड इनटू मालवा, बुंदेलखंड, बंगेलखंड एंड छोटा नागपुर प्लेटू, फर्दर फोर पार्ट, ठीक है. एंड अ बिट ऑफ इट इज लाइंग इन द नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट इन मेघालय, विच इज कॉल्ड एज मेघालय प्लेटू, ठीक है. अब हमारा जो डेक्कन प्लेटू है, डेक्कन प्लेटू के वेस्टर्न साइड पे है वेस्टर्न घाट्स, ईस्टर्न साइड पे है ईस्टर्न घाट्स, ठीक है. और नॉर्थ ईस्ट एक्सटेंशन अभी हमने पढ़ी कौन सी है, जो उसका मेघालय प्लेटू है, वो है नॉर्थ ईस्ट एक्सटेंशन ऑफ डेक्कन प्लेटू. और डेक्कन ट्रैप हो गया द एरिया विच इज कवर्ड विद ब्लैक सॉइल. डेक्कन ट्रैप इज द एरिया विच इज कवर्ड इन ब्लैक सॉइल इन डेक्कन प्लेटू. So these are the differences between Central Highland and Deccan Plateau. ठीक है? तो ये मैंने आपको ये, I'm going to send these slides to you. आप ये पढ़ लीजिएगा. ठीक है? Central Highlands lie to the north of Narmada River, covering major area of Malwa, and binds Vindhyan Range from south. Central Highlands are wider in west and narrow in the east. Chambal and the Betwa are the important rivers in the Central Highland. Bundelkhand, Bangelkhand are eastward extensions and Chota Nagpur is further eastward extension of Central Highland. Deccan Plateau lies to the south of Narmada River and it is bounded by Satpura Range from the north. It is triangular landmass. It is higher in the west and slopes eastwards. आपको पता है western घाट्स ऊंचे हैं और eastern घाट्स की height कम है, ठीक है. तो उसी तरह फिर डेक्कन प्लेटू जो है वो वेस्ट वाली साइड से ऊंचा है और ईस्ट वाली साइड से उसकी हाइट कम है. घारो खासी एंड जंतारे हिल्स आर इंपॉर्टेंट रेंजेस. ये घारो खासी और जंतारे हिल्स कहाँ पर हैं? ये यहाँ पर हैं नॉर्थ ईस्ट में मेघालय प्लेटू में, ठीक है. इट कैन ऑल्सो बी अ वन मार्क क्वेश्चन इन योर एग्जाम कि घारो खासी और जंतारा हिल्स जो है ये किसका पार्ट है, ये हिमालयास का पार्ट है या ये डेक्कन प्लेटू का पार्ट है. तो बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं क्योंकि वो सोचते हैं नॉर्थ ईस्ट में है तो हिमालय का पार्ट होगा, लेकिन ये हिमालय का पार्ट नहीं है, ये हमारे डेक्कन प्लेटू का ही पार्ट है. दिस इज योर पेनिनसुलर प्लेटू, ठीक है. उसके बाद पेनिनसुलर प्लेटू में वेस्टर्न घाट्स और ईस्टर्न घाट्स के बारे में हमने अलग से पढ़ना है, ठीक है. वेस्टर्न घाट्स एंड ईस्टर्न घाट्स. Up, can you see this in the map here? Yes, ma'am. ठीक है, west side Arabian Sea के पास है हमारे western घाट्स और Bay of Bengal वाली side eastern side पे है हमारे eastern घाट्स. Western घाट्स से हमारी सिर्फ दो rivers निकल के जाती हैं और अरेबियन सी में जाती हैं. आपको पता है हमारी जितनी भी पेनिनसुलर रिवर्स हैं उनमें से सिर्फ दो रिवर्स जो हैं वो अरेबियन सी में जाती हैं, बाकी सारी रिवर्स जो हैं वो बे ऑफ बंगाल में जाती हैं, ठीक है. नर्मदा एंड तापी आर टू रिवर्स दैट फ्लो थ्रू वेस्टर्न घाट्स एंड फॉल इनटू अरेबियन सी. और बाकी सारी जो हैं वो ज्यादातर रिवर्स हमारी जो है वो बे ऑफ बंगाल में जाके गिरती हैं. वेस्टर्न घाट्स आर द वेस्टर्न एज ऑफ डेक्कन प्लेटू and cause orographic rain by facing rain bearing moist winds. Okay. Um,
अभी आई एम गोइंग टू स्विच ऑन द कैमरा. आई हैव टू टेल यू व्हाट इज ऑरोग्राफिक एंड रेन बेयरिंग साइड्स. दिस कंसेप्ट needs to be clear now. Now look here everyone, we have been talking about the western ghats and the eastern ghats. Western ghats ho gaya jo hamari west side pe ye pura ka pura jo plateau hai ye table land hai. Table land means upar utha hua hai upar, theek hai, पूरा उठा हुआ है. वेस्टर्न घाट्स की तरफ से ज्यादा उठा हुआ है और ईस्टर्न घाट्स की तरफ से कम है, तो थोड़ा इस तरह से है. तो हमारा जो ये टेबल लैंड है वो ऐसे ऊंचा है और इस तरह से है. वेस्टर्न घाट से ऊंचा है, हाइट ज्यादा है वेस्टर्न घाट्स की, और ईस्टर्न घाट्स की हाइट कम है. ठीक है, वेस्टर्न घाट्स यहाँ पर है, ठीक है, और ईस्टर्न घाट्स यहाँ पर है. जैसे कि मैं ड्रॉ कर रही हूँ यहीं से आपको पता चल रहा है कि वेस्टर्न घाट्स थोड़े नैरो हैं और ईस्टर्न घाट्स और ईस्टर्न कोस्टल प्लेन्स जो हैं वो ब्रॉड हैं. ठीक है, वेस्टर्न घाट से यहाँ से सिर्फ दो रिवर्स निकलती हैं, नर्मदा और तापी दो रिवर्स, और यहाँ बाकी सारी रिवर्स जो है वो ईस्टर्न घाट से, कृष्णा, गोदावरी, कावेरी, ये सारी रिवर्स जो है ये ईस्टर्न घाट से निकल के जाती है. ठीक है, तो ईस्टर्न घाट्स जो है वो ज्यादा डिसकॉन्टिन्यूअस है. डिसकॉन्टिन्यूअस का मतलब वो जगह जगह से कटे हुए हैं. क्यों कटे हुए हैं? क्योंकि बीच में से रिवर्स निकल के जा रही है, लेकिन वेस्टर्न घाट्स पूरे के पूरे कॉन्टिन्यूअस हैं. आपको पता है ना, रिवर्स जो है वो माउंटेन्स को काट के निकल जाती है. ठीक है, साइड साइड पे बड़े बड़े माउंटेन्स रह जाते हैं, बीच में से रिवर्स निकल जाती है. तो इनके बीच में से इतनी सारी रिवर्स निकल रही है ईस्टर्न घाट्स के, तो ईस्टर्न घाट्स आर डिसकॉन्टिन्यूअस. ठीक है, और वेस्टर्न घाट्स जो है, क्योंकि नर्मदा और तापी यहां से रिवर फ्लो कर गई है, ये पूरे के पूरे कॉन्टिन्यूअस चेन है. ठीक है, हाइट भी इनकी ज्यादा है, ईस्टर्न घाट्स की हाइट भी कम है. द हाइएस्ट पीक ऑफ वेस्टर्न घाट इज अनायमुडी. अनायमुडी इज द हाइएस्ट पीक इन वेस्टर्न घाट्स, और महेंद्रगिरी इज द हाइएस्ट पीक इन ईस्टर्न घाट. ठीक है, जो अब मैंने मेन चीज आपको समझानी है वो ये है कि जो वेस्टर्न घाट्स है, क्योंकि वो उठे हुए हैं, यहां से उठे हुए हैं, और यहां से जब हवा आती है, यहां पर कौन सा सी है? अरेबियन सी, और यहां पर है बे ऑफ बंगाल. ठीक है, जब यहां से हवा आती है अरेबियन सी से, तो वो मॉइस्ट हवा होती है. सी टू लैंड, ये तो आप छोटी क्लासेस से पढ़ते आ रहे हैं. द एयर विच ब्लोज फ्रॉम सी टू लैंड इज मॉइस्ट एंड कैरीज मॉइस्चर, ब्रिंग्स रेन. ठीक है, जब हवा चलती है फ्रॉम सी टू लैंड, तो जब ये इस तरफ आती है हवा, तो यहां पर क्या है? वेस्टर्न घाट्स है, तो वेस्टर्न घाट से टकराती है हवा मॉइस्ट. ठीक है, जिस साइड पे हवा टकराती है उस साइड को कहते हैं विंडवर्ड साइड, और उसके पीछे वाली साइड को कहते हैं लीवर्ड साइड. विंडवर्ड साइड जहां पे विंड टकरा रही है, और लीवर्ड साइड जहां पर विंड नहीं, उसकी ऑपोजिट साइड. ठीक है, अब मुझे बताइए कि ज्यादा बारिश कहाँ होगी? विंडवर्ड साइड ज्यादा बारिश होगी कि लीवर्ड साइड होगी? बताइए, विंडवर्ड, जहां से हवा हाँ, यस मितुल, विंडवर्ड साइड ज्यादा बारिश होती है, क्योंकि मॉइस्चर टकराता है यहाँ पे और यहीं पे शेड कर देता है. लीवर्ड साइड ज्यादातर ठीक है, जो विंडवर्ड साइड वाली एरिया पे जब हवा आके टकराती है और बारिश होती है, उस बारिश को ऑरोग्राफिक रेनफॉल कहते हैं. ऑरोग्राफिक रेनफॉल मींस द रेनफॉल व्हिच इज कॉज्ड ड्यू टू द विंडवर्ड साइड. इट स्ट्राइक्स ऑन द विंडवर्ड साइड एंड शेड इट्स मॉइस्चर देयर. ठीक है, तो वेस्टर्न घाट्स की जो अरेबियन सी वाली साइड है वो विंडवर्ड साइड है. यस, इट एक्ट्स एज अ बैरियर. यस मितुल, हमारा जो वेस्टर्न घाट्स है वो एक बैरियर है, हालांकि वो सारे की सारी मॉइस्चर विंड को नहीं रोक लेते. ठीक है, लेकिन काफी सारी बारिश, आपको पता है जब मॉनसून आते हैं, जब हम क्लाइमेट चैप्टर पढ़ेंगे तब आप ये पॉइंट ध्यान रखेंगे, सारे बच्चे अपने दिमाग में रखेंगे, क्योंकि ये क्लाइमेट चैप्टर जब हम पढ़ेंगे ना, उसमें ये पॉइंट बहुत ज्यादा यूज होने वाला है. अगला चैप्टर हमारा क्लाइमेट ही है,
तो वेस्टर्न घाट्स में इज द एरिया व्हिच द ओरोग्राफिक और द विंडवर्ड साइड ऑफ वेस्टर्न घाट इज एन एरिया व्हिच रिसीव्स हाई वन ऑफ द हाईएस्ट रेनफॉल इन इंडिया. इंडिया की सबसे ज्यादा जो रेनफॉल होती है जिन एरियाज में, उसमें वेस्टर्न घाट्स आते हैं. ठीक है, क्योंकि मॉइस्चर वाली विंड्स मॉनसून की विंड्स ऐसे चलती हैं, बैरियर है रस्ते में, वेस्टर्न घाट्स उसमें टकराती हैं और बारिश हो जाती है. ओके दैट्स गुड मित्र. तो ये है हमारा जो आपकी बुक में लिखा हुआ है कि वेस्टर्न घाट्स जो है उनकी वहां पे ओरोग्राफिक रेनफॉल होती है जो उसकी विंडवर्ड साइड है. ठीक है, नाउ another thing that I'm going to explain to you in this western ghats and eastern in the peninsula plateau is the deccan trap. Deccan trap is an area which is in the deccan plateau which is covered with black soil. बस इतना याद रखना है इसमें, इट इज एन एरिया विच इज कवर्ड विद ब्लैक सॉइल. और ब्लैक सॉइल में किसकी सबसे ज्यादा वेजिटेशन होती है, क्रॉपिंग होती है, कल्टीवेशन होती है? कॉटन एंड ग्राउंडनट. ये चीजें जो हैं ये ब्लैक सॉइल में बड़ी अच्छी तरह उगती हैं. ठीक है, तो डेक्कन ट्रैप इज एन एरिया विच इज कवर्ड विद ब्लैक सॉइल, राइट? So this area lies between Aravali Hills on the western side and can you all see this? Okay, yeah. The elevation or the average height of western ghats is 6000 meters and the average height of western ghats is 900 to 1600 meters. तो ऊंचे कौन से हैं ज्यादा? वेस्टर्न घाट्स. ईस्टर्न घाट्स की सिर्फ एवरेज हाइट 600 मीटर्स है. द हाईएस्ट पीक ऑफ वेस्टर्न घाट्स इज अनाईमुडी. अनाईमुडी की जो हाइट है वो कितनी है? 2695 मीटर्स. और महेंद्रगिरी की कितनी हाइट है? 1501 मीटर्स. तो बहुत छोटी है वो एज कंपेयर टू अनाईमुडी, राइट? सो जो आपके नेक्स्ट रह गए हैं इंडियन डेजर्ट और आईलैंड ग्रुप्स, वो मुझे लग रहा है कि आज हम कवर नहीं कर पाएंगे. हम ये नेक्स्ट क्लास में कवर करेंगे. ठीक है, आज का कोई क्वेश्चन रह गया आप? ये देखिए, मैं आपके साथ स्लाइड्स शेयर कर रही हूँ. ये पढ़ा हमने पढ़ा नॉर्दर्न प्लेन्स के बारे में. नॉर्दर्न प्लेन्स में हमने पढ़ा पंजाब प्लेन, गंगा प्लेन, ब्रह्मपुत्रा प्लेन. ठीक है, पंजाब प्लेन हो गए जो किससे बने हैं? इंडस एंड इट्स ट्रिब्यूटरीज, झेलम, चिनाब, रावी, ब्यास, सतलुज. ठीक है, एंड दिस एरिया पंजाब प्लेन इज डोमिनेटेड बाय दोआब. दोआब मींस एरिया बिटवीन टू रिवर्स. दो मींस टू, आब मींस वाटर. ठीक है, गंगा प्लेन इज एन एरिया बिटवीन घग्गर एंड तिस्ता रिवर्स और दे आर फॉर्म्ड बाय गंगा एंड इट्स ट्रिब्यूटरीज. और ब्रह्मपुत्रा प्लेन्स जो है वो ब्रह्मपुत्रा और उसकी ब्रह्मपुत्रा रिवर से बनते हैं. ठीक है, देन द डिवीजन ऑफ नॉर्दर्न प्लेन्स इज ऑफ टू टाइप्स. वन इज इनटू भब्बर एंड तेरई. भब्बर हो गया द नियर द फुट हिल्स जो पेबल से कवर रहता है एंड ऑल द स्ट्रीम्स डिसअपीयर. ठीक है, तेरई हो गया that the all the streams that have disappeared into Bhabbar, they start reappearing from Terai region and it is thickly forested region full of wildlife. Then Bhangar and Khadar. Bhangar is the region that lie above the floodplains, means away from floodplains, and is less fertile and has more kankar. Khadar is an area which is new alluvium and renewed every year and is very fertile. Then comes the peninsular plateau. Peninsular plateau is composed of igneous rocks and it is the part of the oldest landmass, Gondwana land. Okay? The peninsular plateau is divided into two parts.
Central Highlands is the upper part and Deccan Plateau is the lower triangular part. Central Highland is further divided into Malwa, Bundelkhand, Bangelkhand and Chota Nagpur Plateau. Or Deccan Plateau is divided into Deccan Trap, Western Ghats, Eastern Ghats and Northeast Extension, which is composed of Meghalaya Plateau, that is Garo, Khasi and Jantara Hills. ठीक है एंड वेस्टर्न घाट्स और ईस्टर्न घाट्स के बारे में पढ़ा. हायर एलिवेशन है वेस्टर्न घाट्स की और लोअर है ईस्टर्न घाट्स. वेस्टर्न घाट्स कॉन्टिन्यूअस है, ईस्टर्न घाट्स डिसकॉन्टिन्यूअस है. वेस्टर्न घाट्स जो है इट रिसीव्स ऑरोग्राफिक रेनफॉल ऑन द विंडवर्ड साइड राइट. एंड अनाईमुडी इज द हाईएस्ट पीक इन द वेस्टर्न घाट्स एंड महेंद्रगिरी इज द हाईएस्ट पीक इन द ईस्टर्न घाट्स. सो दिस इज ऑल वी हैव रेड. Thank you, ma'am. Okay. Now, if you can all start leaving the class if you want, and if you have any doubt, you can ask me. Have you understood well? Yes, ma'am. Okay. Thank you, beta. You can leave the class. We'll meet. Thank you, ma'am. We'll meet next week again, okay? आपका पिछला टेस्ट कैसा हुआ था जो सोशल स्टडीज का आपने दिया था? मैम अच्छा था. Good. Easy भी था. That's good. I tried to cover most of the points in that whatever we have read. Assertions थी मैम वो थोड़ी सी थी मैम जो assertions नहीं थी उसमें. Assertions और reason? वो questions आपको attempt नहीं करने आते? मैम वो हमने मैम first time attempt किया, हमने पहले कभी नहीं attempt किया वैसे. अच्छा आपने अभी तक वो क्वेश्चंस अटेम्प्ट नहीं किए बेटा. आजकल सीबीएसई में बोर्ड के एग्जाम्स में ऐसे क्वेश्चंस आते हैं. दैट इज व्हाई आई वांटेड कि आपको उनकी प्रैक्टिस हो. ठीक है ये आप मुझे असर्शन और रीजन को कैसे सॉल्व करना होता है. वेरी गुड मिथुन. असर्शन और रीजन को कैसे सॉल्व करना है वो हम आपकी नेक्स्ट क्लास में सबसे पहले यही सीखेंगे. ठीक है मुझे यू जस्ट रिमाइंड मी इन द नेक्स्ट क्लास की मैं असर्शन और रीजन के क्वेश्चन आपको बताऊँ कैसे सॉल्व करना है. ठीक है और उसके बाद हम ये चैप्टर कंप्लीट कर लेंगे. Am I clear? Yes, ma'am. Okay, thank you very much. Now we can leave the class, beta. I'll end the meeting here.